सब्सक्राइब करें एल पटेल चैनल को और बेल आइकन दबाएं किसानी संबंधित जानकारी यूट्यूब पर देखने के लिए। नमस्कार किसान भाइयों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल एल पटेल में। आज हम बात करेंगे स्वराज के सबसे पॉपुलर ट्रैक्टर स्वराज 855 को, जिसके बारे में एक नया एडिशन आया जिसका नाम है स्वराज 855 FE 4 व्हील ड्राइव। तो इसकी पूरी डिटेल जानेंगे कि क्या इसके अंदर खास दिया गया है और क्या इससे 855 अलग है और कितना इम्प्रूवमेंट लाई है। सबसे पहले अगर ओवरव्यू की बात की जाए तो इसके ऊपर लिखा हुआ है स्वराज 855 FE, उसके बाद लिखा हुआ है सॉलिड पावर सॉलिड भरोसा, फिर इसके ऊपर 5 स्टार ब्रांडिंग दी गई है, मतलब ये स्वराज 855 5 स्टार आता है। और उसी के साथ इसके बोनट जो है वो बिल्कुल ट्रेडिशनल स्टाइल दिए गए हैं। अब अगर इसके इंजन की बात की जाए तो इसका जो इंजन है वो RB33TR नाम का है, जो कि अगर सीसी में देखा जाए तो 3307 सीसी का है। और अगर इसकी HP पावर की बात की जाए तो ये 55 HP कैटेगरी पावर प्रोड्यूस करता है, जो कि पूरे 2000 रेटेड RPM पे प्रोड्यूस करता है। इसकी पूरी डिज़ाइन देखें तो थोड़ी सी अलग कर दी गई है। जो इसका ऑयल कंटेनर है उसका जो साइज़ है वो बढ़ा दिया गया है। बाकी इसका जो लुक है वो बिल्कुल पुराने ही स्वराज 855 जो FE मॉडल का इंजन आता था वही है, और इसके अंदर कोई ऐसा विशेष चेंज नहीं लाई है कंपनी ने। उसके बाद अगर आप देखोगे तो यहाँ पे एक आपको वाटर सेपरेटर दिया है, उसी के ऊपर लिखा हुआ है 4x4, और उसी के ऊपर ये जो टंकी है ये 60 लीटर की दी गई है, जो कि पुराने स्वराज 855 में भी आती थी। उसी के साथ अगर आप डिज़ाइन देखोगे तो ये बिल्कुल नॉर्मल स्टाइल जो पुराना स्वराज 855 था उसी प्रकार दी गई है। अब अगर हम दूसरे साइड से व्यू करें तो यहाँ पे लिखा हुआ है रिवर्स PTO, उसी के साइड से ये दोनों पंप दिए गए हैं, जो कि एक पंप हाइड्रोलिक के लिए दिया गया है और दूसरा पंप जो दिया गया है वो स्टीयरिंग के लिए दिया गया है, और साथ ही इसके स्टीयरिंग के लिए अलग से ऑयल भी दिया गया है। उसी के बाद अगर आप आगे देखेंगे तो यहाँ पे सेल्फ स्टार्टर है, मतलब जो स्टार्ट करने की मोटर होती है वो लगी हुई है, और उसी के बाद आपको बैटरी बाहर साइड मिलेगी। और अगर उसके बाद आप आगे देखेंगे तो इसके ऑयल इमर्ज ब्रेक दिए गए हैं, जो कि मल्टीप्लेट डिस्क के साथ आते हैं, जो कि काफ़ी अच्छे हैं। और साथ ही अगर कभी इसका डिस्क प्लेडल देखा जाए तो काफ़ी बड़े साइज में है। इसका मतलब ये कि इसके जो ब्रेक हैं वो काफ़ी लॉन्ग लाइफ रहेंगे और कभी ख़राब नहीं होंगे। अब सबसे ज़रूरी बात इसके 4 व्हील के बारे में हम बात कर लेते हैं। तो इसके 4 व्हील का आप देखोगे तो ये गियर दिया गया है, उसी के नीचे आप देखोगे तो यहाँ डिफरेंशियल के पास से लॉक निकाल के बाहर निकाली गई है। और ये जो रॉड है ये डबल ब्रेक फॉर्म में आती है, मतलब 2 जगह से टूटी हुई है। आप देखोगे तो यहाँ पे एक बेरिंग आपको दिखेगा, उसके बाद ये फिर रॉड जाती है जो कि इंजन को बीच में से काटते हुए फिर एक्सेल के ऊपर जाती है। और इसका जो एक्सेल है वो भी काफ़ी सॉलिड डिज़ाइन दिया गया है, मतलब इसका जो एक्सेल है वो काफ़ी लोहे का बनाया गया है और काफ़ी मजबूत लग रहा है देखने में। और उसी के साथ इसके जो रिडक्शन है वो बबल पिनियन दिया गया है। बबल पिनियन रिडक्शन जो होता है वो काफ़ी अच्छा रिडक्शन होता है, इसके अंदर आपको लीकेजिंग की समस्या नहीं आती। विशेषतः जो धान की खेती करते हैं उनके लिए बबल पिनियन रिडक्शन बनाया जाता है, और ये काफ़ी पॉपुलर है 4 व्हील ड्राइव के अंदर। और ये जो बबल पिनियन है ये पूरा ऑयल इमर्स्ड आ रहा है, इसका मतलब ये कि इसके अंदर पूरा ऑयल रहता है, पूरा ऑयल से डूबा हुआ रहता है, और आपको कोई भी ग्रीसिंग पॉइंट इसके ऊपर नहीं मिलेगा। साथ ही इसमें जो पावर स्टीयरिंग लगाया गया है वो भी सिंगल साइडेड लगाया गया है, मतलब एक साइड से आपको पावर स्टीयरिंग दिया गया है जो कि इसे ऑपरेट करेगा। और इसकी जो ऑपरेशन जो है वो पावर सिलेंडर के कारण काफ़ी स्मूथ हो जाती है, इसलिए आपको 4 व्हील ड्राइव चलाने में मेहनत नहीं लगेगी। अब अगर इसके बाद इसके एयर क्लीनर की बात की जाए तो इसका 3 स्टेज ऑयल वाट टाइप का एयर क्लीनर दिया गया है, जो कि साइक्लोनिक सक्शन सिस्टम के साथ आता है। उसके बाद अगर हम इसके ऊपर बैठ कर देखें कि क्या इसके अंदर स्पेशल फीचर्स हैं, तो आप जो इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखोगे तो ये बिल्कुल पुरानी स्टाइल में ही दिया गया है, मतलब जैसा स्वराज 855 FE मॉडल का आता था उसी स्टाइल में इसमें दिया गया है। साथ ही मीटरी डिज़ाइन में दिया गया है कि कितने घंटे आपके ट्रैक्टर ने काम किया। उसी के साथ स्टीयरिंग के ऊपर हॉर्न स्विच दिया गया है, उसी के साइड से रेस दी गई है, और नीचे आपको पार्किंग इंडिकेटर और सभी इंडिकेटर दिए गए हैं। उसके ही नीचे आप देखोगे तो स्टॉपर स्विच दिया गया है, जो कि येलो कलर का दिख रहा है, जो कि सेंटर शिफ्ट के साथ आता है। सेंटर शिफ्ट मतलब गियर जो है वो सामने ही लगे हुए हैं, और उसी के साथ इसकी जो डिज़ाइन है वो ओल्ड स्टाइल ही दी गई है। साथ ही जो पार्किंग ब्रेक है वो भी आपको ओल्ड स्टाइल दिया गया है, जो कि स्वराज 855 FE मॉडल में आता है 4 स्टार में। उसकी वीडियो की लिंक आपको मैं ऊपर दे रहा हूँ, अगर वो चाहिए हो तो आप उसकी वीडियो देख लें। वहीं इसका जो क्लच है वो भी बिल्कुल स्मूथ दिया गया है उसी स्टाइल में। अब अगर इसकी हाइड्रोलिक की बात की जाए तो इसकी ADDC टाइप की हाइड्रोलिक दी गई है। ADDC टाइप की हाइड्रोलिक में एक लीवर जो होता है वो पोजीशन फिक्स करने के लिए होता है, और दूसरा जो लीवर होता है वो डेप्थ को सेंस करवाने के लिए होता है, इसलिए इसकी जो पोजीशन है वो ADDC टाइप की कहा जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी लिफ्ट होती है हमारे इंडिया के लिए। और उसी के साथ ये जो आपको गियर दिया गया है ये DC वॉल्व ऑपरेट करने के लिए दिया गया है।
अब अगर इसके दूसरे साइड का व्यू किया जाए तो यहाँ पे आपको कुछ चेंज मिलेगा। इसके अंदर जो पीटीओ लीवर है वो अलग से दिया गया है। इसका मतलब ये कि ये डुअल क्लच ऑप्शन के साथ आने लगा है। इसमें एक क्लच जो है वो आपका पेडल में है और दूसरा क्लच जो है ये गियर से एक्टिव होगा, जो कि काफ़ी अच्छा इंप्रूवमेंट किया है स्वराज कंपनी ने। उसी के साथ इसकी जो पीटीओ है उसके लिए ये गियर दिया गया है, जिससे कि आप पीटीओ गियर लगा सकते हैं। और उसी के आगे ये जो गियर दिया गया है ये 4 व्हील ड्राइव को ऑपरेट करने के लिए दिया गया है। अब अगर इसके बैक एंड का व्यू किया जाए तो इसकी जो हाइड्रोलिक है वो 1500 kg की दी गई है, जो कि एडीडीसी टाइप की आती है। और इसके अंदर 3 पॉइंट सेंसिंग दिया गया है। इसका मतलब ये कि 3 अलग अलग पोजीशन से आप सेंसिंग करवा सकते हैं, जो कि मिट्टी के हिसाब से सिलेक्शन होता है, साथ ही इम्प्लीमेंट के हिसाब से भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। और ये जो हाइड्रोलिक है ये ओल्ड स्टाइल ही है, मतलब जो पुराने स्वराज में आती थी वही स्टाइल दी गई है। और उसी के नीचे आप देखेंगे तो ये आपको पीटीओ दी गई है। अगर इसकी पीटीओ एचपी की बात की जाए तो 44.3 है, जो कि 540 फॉरवर्ड और उसी के साथ क्रिस्प पीटीओ रिवर्स के साथ आती है। क्रिस्प पीटीओ रिवर्स मतलब आपको मल्टी स्पीड रिवर्स पीटीओ मिलती है। उसी के साथ अगर इसके एक्सेल की बात की जाए तो ये स्ट्रेट एक्सेल दिया गया है। इसमें कोई भी एपिसाइक्लिक रिडक्शन नहीं दिया गया है, जो कि कंपनी ने इंप्रूवमेंट नहीं किया, जबकि कंपनी को इसमें एपिसाइक्लिक रिडक्शन देना चाहिए था, जिससे कि कंपनी के जो ट्रैक्टर हैं वो काफ़ी अच्छे चलते हैं और उसी के साथ इसके क्राउन पिनियन टूटने की समस्या नहीं आती। उसी के बाद अगर आप इसके ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे आपको टूल बॉक्स दिया गया है, जो कि आपको कोई भी सामान रखने के लिए काम आएगा। और उसी के साइड से आपको ये अगर अलर्ट सिस्टम के लिए दिया गया है। तो यही सब कुछ है स्वराज 855 FE 5 स्टार के बारे में। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।